जब भी आप खांसी का दवा पीते होंगे देखते होंगे किसी पे DX लिखा रहता है तो किसी पे LS। इसका मतलब क्या होता है? ये DX सिरप जिस पे लिखा रहता है ये सूखी खांसी की दवा है, इसमें डेक्सोमेथार्फन मिला होता है। जैसे देखिए मैकबेरी DX, ये सूखी खांसी का दवा है, इसको सूखी खांसी में पीना चाहिए। और जब कफ रहता है, गले में कफ रहता है, तो इसमें वेट कफ के लिए LS चलता है। देखिए मैकबेरी LS, इसमें लियोसाल्बुटामॉल, एम्ब्रोक्सल, हाइड्रोक्लोराइड और गुआनिफेंसिन मिला हुआ है। तो आज के बाद आप लोग को कंफ्यूज नहीं होना चाहिए। जब सूखी खांसी रहेगा तो DX और जब कफ रहेगा तो LS। आई होप आप लोग को वीडियो पसंद आया होगा।